ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଏହି ଭାଗରେ ତୁମେ ଦେଖିଥିବ ତୁମକୁ କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରାଯାଇଥାଏ ଯାହା ତୁମମାନଙ୍କୁ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏହି ଭାଗରେ କୁହାଯାଇ ନାହିଁ କିମ୍ବା ତାହା ବିଷୟରେ ତୁମେ ପୂର୍ବରୁ ଶିଖିନାହଁ। ଯେତେବେଳେ କି ତୁମକୁ ସେହି ପ୍ରଶ୍ନଗୁଡ଼ିକର ଉତ୍ତର ଦିଆଯାଇଥାଏ କାରଣ ତୁମେ ଏବେ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଏଡଭାନ୍ସ ଭାଗ ପଢ଼ୁଛ। ତୁମେ ବେସିକ୍ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଯାହା ପଢ଼ିଥିଲ ସେହି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକର ମଧ୍ୟ ଆଲୋଚନା କରିଥାଅ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଯଦି ତୁମେ କୌଣସି ମନ୍ଥର ଦିନଗୁଡ଼ିକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ ତାହା କିପରି ଜାଣିବ? ଗୋଟିଏ ମନ୍ଥର ଦିନଗୁଡ଼ିକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଡେଜ୍ ଇନ୍ ମନ୍ଥ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଯଦି ଆମେ କୌଣସି ଛାତ୍ରମାନଙ୍କର ରେଜଲ୍ଟ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବା କି କେଉଁ ଛାତ୍ର ପାସ୍ ଏବଂ କେଉଁ ଛାତ୍ର ଫେଲ୍ ହୋଇଛନ୍ତି ତେବେ ଆମେ କେଉଁ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବା? ତୁମେ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ଛାତ୍ରମାନଙ୍କର ରେଜଲ୍ଟ ଜାଣିପାରିବ କି କେଉଁ ଛାତ୍ର ପାସ୍ ଏବଂ କେଉଁ ଛାତ୍ର ଫେଲ୍ ହୋଇଛନ୍ତି, ଯାହାକି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଇଫ୍ ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ ଟେଷ୍ଟ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ସେମିକଲନ୍ ଦେନ୍ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ସେମିକଲନ୍ ଅଦରୱାଇଜ୍ ବ୍ରେକେଟ୍ କ୍ଲୋଜ୍। ଯଦି ତୁମେ ପୁରା ବର୍ଷରେ କେତୋଟି ୱିକ୍ ମାନେ ସପ୍ତାହ ଅଛି ତାହା ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ କେଉଁ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ? ପୁରା ବର୍ଷର କେତୋଟି ୱିକ୍ ମାନେ ସପ୍ତାହ ଅଛି ଜାଣିବା ପାଇଁ ତୁମେ ୱିକ୍ସ ଇନ୍ ଇୟର୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ, ଯେମିତିକି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୱିକ୍ସ ଇନ୍ ଇୟର୍ ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ ଡେଟ୍ ବ୍ରେକେଟ୍ କ୍ଲୋଜ୍। ଏହି ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଗୋଟିଏ ବର୍ଷରେ କେତୋଟି ସପ୍ତାହ ଅଛି ଜାଣିପାରିବ। କମ୍ପେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଏବଂ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଅପସନ୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? କମ୍ପେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ବର୍ତ୍ତମାନର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ସହିତ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ କମ୍ପେୟାର ଅର୍ଥାତ୍ ତୁଳନା କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ତୁଳନାକୁ ଏସେପ୍ଟ କିମ୍ବା ରିଜେକ୍ଟ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ଚେଞ୍ଜ ଅପସନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ହେଉଥିବା ଯେକୌଣସି ପରିବର୍ତ୍ତନକୁ ରେକର୍ଡ କରିପାରିବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ କରିଥିବା ସବୁ ପରିବର୍ତ୍ତନଗୁଡ଼ିକୁ ମଧ୍ୟ ଦେଖିପାରିବ। ତାପରେ ଯଦି ତୁମେ ଚାହିଁବ କି ସେହି ପରିବର୍ତ୍ତନଗୁଡ଼ିକ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ଦେଖା ନଯାଉ ତେବେ ତୁମେ ସେହି ପରିବର୍ତ୍ତନଗୁଡ଼ିକୁ ଏସେପ୍ଟ କିମ୍ବା ରିଜେକ୍ଟ କରିପାରିବ ଏହି ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରି। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ପେଷ୍ଟ ଏବଂ ପେଷ୍ଟ ସ୍ପେଶାଲ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ପେଷ୍ଟର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଯେକୌଣସି ଟେକ୍ସଟ ଅବଜେକ୍ଟ କିମ୍ବା ସେଲ୍କୁ କଟ୍ କିମ୍ବା କପି କରିପାରିବ ଏବଂ ତାହାକୁ ତୁମେ ଅଲଗା ଜାଗାରେ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବ। ପେଷ୍ଟ ସ୍ପେଶାଲ ଅପସନ୍ରେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ କମାଣ୍ଡ ଦେଇପାରିବ ଯାହାକି ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାକୁ କିପରି ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ, ଯେମିତିକି ଯଦି ତୁମେ କେବଳ ଟେକ୍ସଟକୁ ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ତେବେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ କମାଣ୍ଡକୁ ବାଛିପାରିବ ଯାହା ତୁମକୁ କେବଳ ଟେକ୍ସଟକୁ ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଦେବ। ସେହିଭଳି ତୁମେ ଅବଜେକ୍ଟ ରୋ କିମ୍ବା କଲମ ଇତ୍ୟାଦି ଗୁଡ଼ିକୁ ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପେଷ୍ଟ ସ୍ପେଶାଲ କମାଣ୍ଡର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଯଦି ତୁମେ ତୁମର ବର୍ତ୍ତମାନର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟର ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ ଏହାକୁ କେମିତି କରିବ? ଏହି ସୂଚନାଗୁଡ଼ିକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଫାଇଲ୍ ମେନୁର ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ ଏବଂ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟର ସମସ୍ତ ସୂଚନାଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଜାଣିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ଯେକୌଣସି ମାଧ୍ୟମରେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ଓପନ୍ କର।
ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସ ଆଜି ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିବା ତାହା ବିଷୟରେ ଜାଣିବା। ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ଭିୟୁ ଏବଂ ଇନସର୍ଟ ମେନୁର ରହିଯାଇଥିବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଜାଣିବ, ଯେମିତିକି ଡାଟା ସୋର୍ସେସ, ନେଭିଗେଟର, ଲିଙ୍କ ଟୁ ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ ଡାଟା, ନେମ୍ସ, କମେଣ୍ଟସ, ପିକ୍ଚର, ମୁଭି ଆଣ୍ଡ ସାଉଣ୍ଡ, ଅବଜେକ୍ଟ ଏବଂ ଫ୍ଲୋଟିଂ ଫ୍ରେମ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଡାଟାକୁ ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ଟାଇପ୍ କର। ଆଗକୁ ଯିବା ପୂର୍ବରୁ ଆସ ଆମେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ଆମେ ଭିୟୁ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିବା ଜାଣିବା, ଏବଂ ତୁମେ କେଉଁ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଶିଖି ସାରିଛ ତାହା ଦେଖିବା ଏବଂ ତାହାକୁ କିପରି ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେଉଁ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ତୁମେ ଜାଣିନାହଁ ତାହା ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଜାଣିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଭିୟୁ ମେନୁର ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମର କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏଇଠାରେ ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ଅପସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ଯେଉଁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମେ ଡାଟା ଇନସର୍ଟ କରିଛ ତାହା ଏଠାରେ ଆସିଯାଇଛି। ଏବେ ଫାଇଲ୍ ମେନୁକୁ ଯାଅ ଏବଂ ଏଠାରେ ପେଜ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର, ତୁମେ ସେହି ଡାଟାକୁ ପେଜ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁରେ ଦେଖିପାରିବ। ଏବେ ଏଠାରେ କ୍ଲୋଜ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ଏହାକୁ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ପାଇବା ପାଇଁ ତୁମର ଡାଟାକୁ ପୁନର୍ବାର ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ନର୍ମାଲ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମର ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକ ନର୍ମାଲ ସିଟ୍ରେ ଆସିଯିବ, ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଏବେ ତୁମର କର୍ସରକୁ ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ନିଅ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏଠାରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପସନ୍ ରହିଛି ଟୁଲ୍ ବାର୍। ଏଇଠାରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ କିଛି ଅପସନ୍ ଉପରେ ଟିକ୍ ମାର୍କ ଅଛି, ଅର୍ଥାତ୍ ସେହି ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଗୁଡ଼ିକ ତୁମ ଆଗରେ ଦେଖାଯାଉଛି। ଏବେ ଡ୍ରଇଂ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର, ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଡ୍ରଇଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଏଠାରେ ଲୁଚି ଯାଇଛି। ସେହିପରି ପୁନର୍ବାର ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ଏଠାରେ ଷ୍ଟେଟସ୍ ବାର୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ସିଟ୍ରୁ ଷ୍ଟେଟସ୍ ବାର୍ ମଧ୍ୟ ହଟିଯାଇଛି। ଏବେ ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ଏଠାରେ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ସିଟ୍ରୁ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ଏଠାରୁ ଲୁଚି ଯାଇଛି। ଏବେ ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ଏବେ ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ ଯାଇ ଏଠାରେ ଫର୍ମାଟିଂ ଅପସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ମଧ୍ୟ ଲୁଚି ଯାଇଛି। ସେଭଳି ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ ଯାଅ, ଏବେ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ, ଏଠାରେ ବିଭିନ୍ନ ଅପସନ୍ ରହି ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ। ଏଠାରେ ତୁମେ ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ କରିପାରିବ, ଏଠାରେ ତୁମେ କମାଣ୍ଡ ଗୁଡ଼ିକୁ ଅନ୍ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ ଏବଂ ତାହାକୁ ତୁମ ଟୁଲ୍ ବାର୍ରୁ ହଟାଇ ପାରିବ। ଏବେ ଏଠାରେ ଓକେ ବଟନ୍କୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମେ ଅନ୍ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିବା କମାଣ୍ଡ ଗୁଡ଼ିକ ଏଠାରୁ ହଟିଯାଇଛି। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ତାପରେ ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ ଯାଅ, ଏବେ ଡ୍ରଇଂ ଅପସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଡ୍ରଇଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଆସିଯାଇଛି। ସେହିଭଳି ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ତାପରେ ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର, ଏହାଦ୍ୱାରା ଫର୍ମୁଲା ବାର୍ ଆସିଯାଇଛି ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ। ସେହିଭଳି ପୁନର୍ବାର ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଅ ଏବଂ ଏଠାରେ ଟୁଲ୍ ବାର୍କୁ ଯାଇ ଏଠାରେ ଫର୍ମାଟିଂ ଅପସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ଏଠାରେ ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଆସିଯିବ, ତାକୁ ଏଠାରେ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ। ଏବେ ପୁନର୍ବାର ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଅ, ତାପରେ ଷ୍ଟେଟସ୍ ବାର୍କୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ସେଭଳି ଭିୟୁ ମେନୁକୁ ପୁନର୍ବାର ଯାଅ, ତାପରେ ଏଠାରେ କଲମ୍ ଆଣ୍ଡ ରୋ ହେଡର୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମ ସିଟ୍ରୁ ରୋ ହେଡର୍ ଏବଂ କଲମ୍ ହେଡର୍ ହଟିଯାଇଛି।
एठार उपर तुम्हें देखि पारुथुब बाम पाखर जो 1 2 3 लिखा जायथिला एवं उपर जो एबीसीडी लिखा जायथिला ता हटी जायछि। एबे फाइल मेनू को जाओ एवं पेज प्रीव्यू उपर क्लिक करो। तुम्हें देखि पारिबो एठार पेज प्रीव्यू रे मध्य ता देखा जाउ नहि। एबे क्लोज प्रीव्यू उपर क्लिक करो। तापर व्यू मेनू को जाओ एवं कॉलम एंड रो हेडर उपर क्लिक करो। तुम्हें देखि पारिबो एठार कॉलम एवं रो हेडर आसी जायछि जो भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ। एबे तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। एठार परवर्ती ऑप्शन रही वैल्यू हाइलाइटिंग जदि यहाँ पर क्लिक करुछ तेबे तुम डाटा रे थिबा वैल्यू गुड़िक अर्थात न्यूमेरिक गुड़िक हाइलाइट हो जाइछि। संख्यार गुड़िक तुम्हें देखि पारिबो आउ गोटे कलर द्वारा हाइलाइट हो जाइछि एवं टेक्स्ट गुड़िक हाइलाइट होना। एवं व्यू मेनू को जाओ एवं वैल्यू हाइलाइटिंग ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखि पारिबो यह पूर्व अवस्था को आसी जिवो। एवं पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ परवर्ती ऑप्शन रही डाटा सोर्सेस तुम्हें देखि पारिबो एठार क्लिक कले एठार गैलरी ऑप्शन एठार आसी जिवो एवं तुम इठारु कौनसी थीम को इठारु सिलेक्ट करि परिबो। इठारु विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें देखि परिबो या को तुम्हें व्यवहार करि परिबो। इठारु क्लिक करि चेक करि परिबो। एबे इठारु या को क्लोज करि परिबो इठारु क्लिक करि किंबा व्यू मेनू को जाई डाटा सोर्सेस ऊपर आउथर क्लिक करि या को हटाई पारिबो एवं गैलरी ऑप्शन को इठार लुचाई पारिबो। से भली व्यू मेनू को आउथर जाओ परवर्ती ऑप्शन रही नेविगेटर इठार क्लिक कर। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो इठार तुम्हें देखि पारिबो रेंज नेम लिंक एड्रेस ग्राफिक्स कमेंट ड्रॉइंग ऑब्जेक्ट सीट रही विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें इठार ताकु चेक करि पारिबो। तुम सीट विषय सूचना पाई पारिबो जो भली तुम्हें जो क्लिक करुछो तुम्हें देखि पारिबो नेविगेटर रे से कॉलम एवं रो इठार शो करुछि एवं तुम्हें एठु केवल सीट को सिलेक्ट करी सीट विषय सूचना पाई पारिबो एवं इठार ग्राफिक्स को सिलेक्ट करी पारिबो एवं ग्राफिक विषय सूचना पाई पारिबो। से भली इठार क्लिक करी तुम्हें इठार किछि कमेंट लिखि पारिबो। से भली इठार क्लिक करी तुम्हें एक्टिव पेज विषय सूचना पाई पारिबो एवं एठार शेष ऑप्शन रही एठार तुम्हें ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी हाइपर लिंक रो सूचना पाई पारिबो जो तुम फाइल रे कौन से हाइपर लिंक रही क्लोज कर दियो। एबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर। परवर्ती ऑप्शन रही साइड बार जदि यहाँ पर क्लिक करुछ तुम्हें देखि पारिबो साइड बार तुम सीट रु लुचि जाइछि जो भाई तुम्हें देखि पारुछ। एवं जब तुम्हें यहाँ पुनर्बार पाइबा चाहिबो तेबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर। तापर साइड बार ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर या द्वारा साइड बार आसी जिवो। सेपरि व्यू मेनू परवर्ती ऑप्शन पई व्यू मेनू उपर थर क्लिक कर। परवर्ती ऑप्शन फुल स्क्रीन अटे एठार क्लिक कले तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारो सीट टी कंप्यूटर संपूर्ण स्क्रीन रे आसुछि एवं एठार फुल स्क्रीन ऑप्शन उपर क्लिक कले या पुनर्बार पूर्व अवस्था को आसी जिवो। से भली व्यू मेनू उपर को आउथर क्लिक कर। परवर्ती ऑप्शन रही जूम एठार क्लिक कले तुम आगे बॉक्स आसिबो एठार विभिन्न ऑप्शन रही तुम इटार सिलेक्ट करि परिबो एवं तुम्हारा पेज रो साइज को बढ़ाई पारिबो। जो वेरिएबल उपर क्लिक करुछ तबे इटार अप एरो की एवं डाउन एरो की को प्रेस करी तुम्हें पेज रो साइज दे परिबो। एहिपरि भावे तुम्हें व्यू मेनू रो विभिन्न ऑप्शन गुड़ी को व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान इनसर्ट मेनू रो रही जाइथिबा ऑप्शन गुड़ी को विषय रे सिखिबा। कौन तुम्हें कहि परिबो आमे लिंक टू एक्सटर्नल ऑप्शन रो व्यवहार काहे कि करू। एही ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हार वर्तमान रो डॉक्यूमेंट रे HTML, Calc किंबा
सीट पाई गोटे लिंक दे पारिबो एवं एहाकु तुम्हें तुम्हार आवश्यक अनुसार व्यवहार करि पारिबो। आस वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं एही ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए ता विषय रे सिखिबा। वर्तमान लिंक टू एक्सटर्नल डाटा ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें सीट वन ले थिबा तुम्हारा डाटा गुड़ी को सीट टू रे पाइबा पई प्रथमे याकु सिलेक्ट कर। वीडियो देखा भि प्रथम डाटा गुड़ी को सिलेक्ट कर तापर इनसर्ट मेनू को जाओ तापर नेम्स ऑप्शन को जाओ ये डिफाइन उपरे गोटे थर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेब ये तुम डाटा पाई गोटे नाम दिवे वीडियो देखा भि गोटे नाम दियो जो भाई कंप्यूटर वन लिखा जा एठारे एड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर तापरे ओके उपरे क्लिक कर। वर्तमान यही डाटा गुड़ी को सीट टू को हमें नेबा एबे तुम्हें देखी पारिबो सीट टू रे एबे कौन सी डाटा नहीं। वर्तमान यही डाटा को पाइबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे एठारे लिंक टू एक्सटर्नल डाटा ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर यार तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेब इठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर एवं इठारे अनटाइटल ऑप्शन को सिलेक्ट कर। वर्तमान इठारे तुम्हार नाम जो दे कंप्यूटर वन ताकू सर्च कर पार तुम्हें देखिपार वर्तमान यही नाम कौन सी फाइल ना तेणु प्रथम यहाँ क्लोज कर एवं यही फाइल को क्लोज कर इटे सेव ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। एबे तुम्हें डेस्कटॉप रे इटे देखि परिबो अनटाइटल्ड वन नाम फाइल टी अछि याकु प्रथमे ओपन करो या ऊपर डबल क्लिक करी ए फाइल टी ओपन होई जिवो। वर्तमान सीट वन रे डाटा रही छि तुम्हें देखि परिबो एवं सीट टू रे कौन सी डाटा नाही। वर्तमान से डाटा को सीट टू रे पाइबा पई इनसर्ट मेनू को जाओ तापर लिंक टू एक्सटर्नल डाटा ऑप्शन ऊपर क्लिक करो तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेब ये अनटाइटल्ड वन फाइल टी सिलेक्ट कर तापर यू कंप्यूटर वन नाम जो फाइल टी तुम्हें सेव कर सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो देखा जापर ओके उपरे क्लिक कर तुम्हें देखिपार से ही समान डाटा यठार आसी जाइए सीट टू रे सीट वन को तुम्हें चेक कर पार से ही डाटा यठार सीट वन रही सामान डाटा सीट टू रे रही एहिपर भाव ऑप्शन रो तुम्हें व्यवहार करि परिबो। कौन तुम्हें कही परिबो नेम्स ऑप्शन कौन अटे एवं एहार व्यवहार काहे की करा जाए। नेम ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारो स्प्रेडशीट डॉक्यूमेंट रो अलगा अलगा सेक्शन रो नाम दे परिबो तुम्हें तुम्हारो निजर नाम को मध्य सिलेक्ट होइथिबा सेल पई व्यवहार करि परिबो जहा द्वारा तुम्हें एही सेल डाटा गुड़ी को तुमको दिया जाइथिबा नामरे इनसर्ट करि परिबो। आस वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं एही ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए ताहा सिखिबा। वर्तमान नेम्स ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें देखि परिबो एठारे सीट वन रे एवं सीट टू रे किछि डाटा रहिछि। वर्तमान इठारे इनसर्ट मेनू को जाओ एवं नेम्स ऑप्शन को जाओ तापर डिफाइन ऑप्शन उपर तुम्हें क्लिक करी यठार डिफाइन करि परिबो। एबे तुम्हारा डाटा रु किछि डाटा को सिलेक्ट कर जो इठारे प्रथम रोटी को सिलेक्ट करा जाइछि तापर इनसर्ट ऑप्शन को जाओ तापर नेम्स ऑप्शन को जाओ एबे इठारे डिफाइन ऑप्शन उपर क्लिक कर इठारे तुम्हें किछि नाम टाइप कर जमी सी एस वन टाइप कराई एबे एड उपर क्लिक कर ये तुम्हें देखिबो इनवैलिड नेम आसुची कारण इठारे किसी न्यूमेरिक रही तेणु केवल सी एस टाइप कर तापर एड उपर क्लिक कर एवं ओके उपर क्लिक कर। वर्तमान इठारे सीट टू को सिलेक्ट कर एबे
इनसर्ट मेनू को जाओ, तापर नेम्स ऑप्शन को जाओ, एबे इठारे इनसर्ट ऑप्शन रे क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो इठारे नाम गुडी को आसीबो, इठारे सीएस को सिलेक्ट करो जो नाम देथिलो, तापर ओके ऊपर क्लिक करो। तुम्हें देखिबो इठारे फार्मूला भले आसुचि, एवं इठे क्लिक करले एंटर बटन को प्रेस करले इठारे या वैल्यू शो करिबो। तुम्हें आ गुटे सीट को जाओ, जमिति सीट 3 को सिलेक्ट करा जाय छि, तापर इनसर्ट मेनू को जाओ, नेम्स ऑप्शन को जाओ, एबे इठारे इनसर्ट ऊपर क्लिक करो, गोटे नाम को सिलेक्ट करो, तापर ओके ऊपर क्लिक करो। तुम्हें देखि परबे एटा फार्मूला हिसाब रे आसुचि, एवं एंटर बटन प्रेस करले इठारे गोटे वैल्यू आसुचि। पुनर्बार सीट 1 को सिलेक्ट करो, एवं तुम्हारा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो, तापर इनसर्ट मेनू को जाई गोटे थरो क्लिक करो, तापर नेम्स ऑप्शन को आसो, इठारे लेवल्स को सिलेक्ट करो। इठारे तुम्हें देखि परिबो गोटे बॉक्स ओपन हेबो, इठारे कंटेंट कॉलम लेवल एवं कंटेंट रो लेवल रही छि। कॉलम लेवल क्लिक कले तुम्हें देखि परिबो इठारे कॉलम लेवल सिलेक्ट होउछि, एवं रो लेवल ले सिलेक्ट कले या रो लेवल सिलेक्ट होउछि। एबे एड ऊपर क्लिक करो, तापर ओके बटन को क्लिक करो। एई परि भाबरे तुम्हें नेम्स ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। कोन तुम्हें जानिछो कमेंट्स ऑप्शन रो व्यवहार किपरि करा जाय? कमेंट्स ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें स्प्रेडशीट रे सेल विषय रे जे कोनसी कमेंट्स देई परिबो, किंबा ताहा पई तुमरो रिएक्शन किंबा फीडबैक देई परिबो। एही कमेंट गुड़ी को तुम्हें स्प्रेडशीट रो पेज मार्जिन रे देखि परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा, एवं एही ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा सिखिबा। वर्तमान कमेंट्स ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारो डाटा रे जेउठारे कमेंट्स ऐड करिया पई चाहुचो सही सेल को सिलेक्ट करो। तापरे तुम्हारा कर्सर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो, तापरे कमेंट ऑप्शन को क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो इठार गोटे बॉक्स आसीबो, कमेंट बॉक्स जेउथरे टाइप करिया पई किछ रहिछि, एटा तुम्हें टाइप करि परिबो जो कमेंट ऐड करिया पई चाहुचो, तापरे गोटे थर बाहर क्लिक करो। एबे तुम्हें देखि परिबो कमेंट बॉक्स टी लुचि जाइछि, एवं सही सेल लो ऊपर गोटे लाल रंगर चिन्ह अछि। एबे याकु देखिबा पई एही सेल ऊपर राइट क्लिक करो, तापर सो कमेंट ऊपर क्लिक करो, या द्वारा कमेंट टी तुम्हें देखि परिबो। एबे सही भली आ गोटे सेल को सिलेक्ट करो, तापर इनसर्ट मेनू को जाओ, तापर कमेंट को क्लिक करो। एबे इठारे सही भली आउ किछि कमेंट तुम्हें टाइप करि परिबो, ए भली भाबरे इठे किछि कमेंट टाइप करो जो भली वीडियो रे इठारे टाइप कराइ छि। इठारे टाइप करो कंप्यूटर शिक्षा, एवं गोटे थर बाहर क्लिक करो, या द्वारा कमेंट टी लुचि जीवो, एवं या ऊपर राइट क्लिक करो, एवं शो कमेंट ऊपर क्लिक करो, या द्वारा कमेंट बॉक्स टी तुम्हें देखि परिबो। वर्तमान जदि एथरे किछि एडिट करिया पई चाहिबो एही कमेंट रे, तबे प्रथमे से सेल को सिलेक्ट करो, तापर इनसर्ट मेनू को जाओ, एवं कमेंट ऊपर क्लिक करो, या द्वारा इठारे एडिट करिया पई आसी जीवो, तुम्हारा कर्सर सेठारे ब्लिंक करिवो, एबे सेठारे तुम्हें सही कमेंट को एडिट करि परिबो। एवं जदि तुम्हें याकु डिलीट करिया पई चाहिबो, तबे सेल ऊपर राइट क्लिक करो, तापर डिलीट कमेंट ऊपर क्लिक करो, या द्वारा कमेंट डिलीट होई जीवो। सेबळी एही सेल को सिलेक्ट करो, तापर राइट क्लिक करो, तापर डिलीट कमेंट ऊपर क्लिक करो, या द्वारा कमेंट डिलीट होई जीवो। एही परि भाबरे तुम्हें कमेंट्स ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। तापर तुम्हें पिक्चर मूवी एंड साउंड ऑब्जेक्ट एवं चार्ट विषय रे सिखिबो। जेहेतु तुम्हें एही ऑप्शन गुड़ी को विषय रे राइटर एवं इंप्रेस रे सिखिथिलो, तेणु आमे वर्तमान केवल एही वीडियो को देखिबा एवं सिखिबा। वर्तमान तुम्हारा स्प्रेडशीट किंबा कैल्क फाइल रे कोनसे चित्र किंबा वीडियो किंबा मूवी को इनसर्ट करिबा पई प्रथमे इनसर्ट मेनू को क्लिक करो, तापर पिक्चर ऑप्शन को जाओ, तापर इठारे फ्रॉम फाइल ऑप्शन उपरे
गोटे थर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हारा फाइल केउठार अछि तुम्हें खोजि परिबो वर्तमान गोटे चित्र को सिलेक्ट कर तापर ओपन ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि परिबो एठारे सही चित्रटी तुम्हारा स्प्रेडशीट फाइल रे इनसर्ट होई जाइछि। वर्तमान तुम्हें यार साइज को छोट करि परिबो एठार थिबा ग्रीन बटन पाखर तुम कर्सर को रखी बाम बटन को दबाई रखी ऊपर को उठाई किंबा तल को आनी यार साइज को तुम्हें छोट किंबा बड़ कर पारिबो जो भाई वीडियो देखाई यार साइज को तुम्हें छोट कर पारिबो एवं तुम्हें यह तुम्हें चाहूबा जेकोसी जगह को मध्य नहीं पारिबो या पर क्लिक करी तुम या को तुम्हें चाहूबा जेकोसी जगह को नहीं पारिबो एवं सेठा रखी पारिबो से परी वर्तमान पुनर्बार तुम्हारा कर्सर को इनसर्ट मेन को नियो तापर मूवी एंड साउंड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर पूर्व परी तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हारा फाइल केउठार अछि तुम्हें खोजि परिबो ए डेस्कटॉप रे अछि किमा पिक्चर किमा वीडियो एठारे वीडियोस को सिलेक्ट कर एवं एठारे गोटे वीडियो को सिलेक्ट कर तापर ओपन ऑप्शन ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखि परिबो सेही वीडियो टी एठारे तुम्हारा स्प्रेडशीट फाइल ले इनसर्ट हो जो भाई तुम्हें देखि पार एवं पूर्व पर तुम्हें यार साइज को छोट कर तुम आवश्यक अनुसार ये भाव में ग्रीन डॉट ऊपर क्लिक कर तुम्हें यार साइज को छोट कर तुम्हें यहाँ चाहूबा जगह को मध्य नहीं पार या क्लिक कर एभली भाव तुम्हें ऑप्शन को व्यवहार कर पार वर्तमान तुम्हें यहाँ पर क्लिक कले तुम्हें देखि पार वर्तमान तुम्हें यहाँ पर क्लिक कर वीडियो को चलाई पार से वर्तमान तुम्हें सीट टू को जाओ एवं यार डाटा को प्रथम डिलीट कर दियो यार डाटा को डिलीट कर दियो एवं यापर तुम्हें किसी डाटा सीट वन रु या कॉपी कर एथिपाई या सिलेक्ट कर तापर राइट क्लिक कर तापर कॉपी ऑप्शन पर क्लिक कर एवं सीट टू को जाई या इठारे पेस्ट कर वर्तमान यही डाटा पाई आम गोटे चार्ट तैयारी करिबा एथिपाई प्रथम या सिलेक्ट कर तापर इनसर्ट मेनू को जाओ वर्तमान इठारे चार्ट ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम आगे चार्ट विजार्ड आसीजिबो एठारे तुम्हें प्रथम ऑप्शन रही चार्ट टाइप एठा तुम्हें क्यों प्रकार चार्ट टाइप चाहूछ ता सिलेक्ट करि परिबो एवं तार प्रीव्यू एठा देखि परिबो एवं 3D लुक देबा पई चाहेले तुम्हें 3D लुक सिलेक्ट करि परिबो एठारे एवं ता पई एठारे विभिन्न शेप रही एठारे जे कोनसी शेप को सिलेक्ट करि परिबो तापर नेक्स्ट उपर क्लिक कर एठारे रही डाटा रेंज एठा तुम्हें डाटा रेंज को सिलेक्ट करि परिबो एठा डाटा सीरीज इन रोज किंबा डाटा सीरीज इन कॉलम ऑप्शन रही ताकु सिलेक्ट करि परिबो तापर नेक्स्ट ऑप्शन ऊपर क्लिक कर एठा ऑप्शन रही डाटा सीरीज जो पर डाटा सीरीज हमें सैलरी को सिलेक्ट करि छ एवं एठारे तापर नेम वाई वैल्यूज को सिलेक्ट करि परिबो एबे नेक्स्ट ऑप्शन ऊपर क्लिक कर एठा रही चार्ट एलिमेंट्स एथिपाई तुम्हें टाइटल ऑप्शन को जाई वर्तमान एठे टाइटल ले तुम्हें किसी टाइटल दे परिबो जो भाई एठारे सैलरी ग्राफ एठे टाइप करा जाई छी एवं एठारे फिनिश ऊपर क्लिक कर किंबा एठारे तुम्हें डिस्प्ले लिगंड को सिलेक्ट कर परिबो लेफ्ट राइट टॉप बॉटम एठा सिलेक्ट कर परिबो एबे फिनिश ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखि पारिबो एठारे तुम डाटा पाई गोटे चार्ट तैयारी हो जाइछि तुम्हें तुम्हार आवश्यक अनुसार यहाँ व्यवहार कर पारिबो तुम्हार स्प्रेडशीट रे वर्तमान तुम्हार कर्सर को पुनर्बार इनसर्ट मेनू को नहीं क्लिक कर एबे एठार ऑप्शन रही ऑब्जेक्ट एठारे OLE ऑब्जेक्ट ऑप्शन को क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें देखि पारिबो
एठार विभिन्न ऑप्शन रही प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट कर तापर ओके ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखिपर गोटे प्रेजेंटेशन फाइल तुम स्प्रेडसीट इनसर्ट हो एवं प्रेजेंटेशन फाइल ले तुम्हें काम करी क्लिक कर तुम्हें किसी टाइप करवा कि एड करें प्रेजेंटेशन काम गुड़िकपर जो भाई तुम्हें वीडियो देखी पार छो एवं जदि गोटे थर बाहर क्लिक कर तबे तुम्हें देखी पार यही प्रेजेंटेशन फाइल टी लुचि जाइए एवं तुम यहाँ क्लिक कर या को डिलीट कर पार कि लुचाई पार कि देखा पार यहीपर भाव तुम्हें यही ऑप्शन रो व्यवहार करपर तुम्हें फॉर्मेट मेनू रही जाइथिबा ऑप्शन गुड़िक विषय शिखिबो कौन तुम्हें कहीपर आम फॉर्मेट मेनू व्यवहार काहीकि करी थाउ फॉर्मेट मेनू व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारो स्प्रेडशीट को अलग अलग फॉर्मेट को फॉर्मेट करी परिबो जेमिति कि तुम्हें कैरेक्टर फॉर्मेटिंग करी परिबो पेज फॉर्मेटिंग करी परिबो आहुरी मध्य बहुत ऑप्शन अच्छी जहाँ व्यवहार तुम्हें फॉर्मेट मेनू साहाज्य करी परिबो कौन तुम मानकर मन अच्छी कि तुम्हें फॉर्मेट मेनू रो केउ सब ऑप्शन गुड़िक विषय सीखिथिलो तुम्हें पूर्वर फॉर्मेट मेनू रो किछि ऑप्शन गुड़िक सीखिथिलो जेमिति कि डिफॉल्ट फॉर्मेटिंग सेल किंबा रो किंबा कॉलम किंबा शीट चेंज केस ऑटो फॉर्मेट कंडीशनल फॉर्मेटिंग इत्यादि विषय सीखिथिलो वर्तमान तुम्हें एंकर अलाइनमेंट अरेंज फ्लिप ग्रुप इत्यादि विषय शिखिबो तुम्हें कहीपरिबो अलाइनमेंट ऑप्शन कौन अटे अलाइनमेंट ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें सीट रो डाटा को सेल रो लेफ्ट राइट सेंटर किंबा टॉप रे रखी पारिबो आस वर्तमान यही वीडियो को देखिबा एवं अलाइनमेंट ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए ता विषय रे सिखिबा वर्तमान अलाइनमेंट ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथम इठारे सैलरी कॉलम रे थिबा प्रथम सेल को सिलेक्ट करो एवं प्रथमे तुम्हें यही सेल रो साइज को बड़ करो जहाद्वर तुम्हें देखि पारिबो या वर्तमान राइट अलाइनमेंट हो रही अर्थात डाटा गुड़िक डाण पाखे अच्छी एवं फॉर्मेट मेनू को जाए गोटे थर क्लिक करो तापर अलाइनमेंट ऑप्शन को जाओ एबारे लेफ्ट अलाइनमेंट ऑप्शन को क्लिक करो या द्वारा तुम्हें देखि पार यार डाटा बाम पाख को आसी जापर पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ अलाइनमेंट ऑप्शन को जाओ एबारे सेंटर को सिलेक्ट कर या द्वारा यह मझी को आसीज एवं यही डाटा गुड़ी सब डाटा गुड़ी सिलेक्ट कर तापर फॉर्मेट मेनू को जाओ अलाइनमेंट को जाओ एवं राइट अलाइनमेंट को सिलेक्ट कर या द्वारा तुम्हें देखिपर तुम डाटा गुड़िक डाण पाख को आसी जापर पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ तापर अलाइनमेंट ऑप्शन को जाओ एबारे जस्टिफाई को सिलेक्ट कर तुम्हें देखिपर तुम डाटा गुड़िक बाम पाख को आसी जदि तुम्हें चाहब तेब कौन अक्षर कि शब्द को तुम्हें से अलाइनमेंट को व्यवहार करपर जदि कौन छोट अक्षर रोचे सेल रे मझी को किंवा ऊपर को किंवा तल को आनीपर ए गोटे प्रथम ये लेटर टाइप करो ए एवं साइज ऑप्शन को जाई यार साइज को छोट करो जो भाई वीडियो देखिपार एवं तुम्हें देखिपर ए अक्षर टी सेल तले अच्छी एवं फॉर्मेट मेनू को जाओ तापर अलाइनमेंट ऑप्शन को जाओ एवं टॉप ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखिपर ए अक्षर टी ऊपर को आसी सेपर पुनर्बार फॉर्मेट ऑप्शन को जाओ अलाइनमेंट ऑप्शन को जाओ एबारे सेंटर ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखिपर ए अक्षर टी ये मझी को आसी सेपर पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ अलाइनमेंट ऑप्शन को आस एवं
एठारे बॉटम उपरे क्लिक करो तुम देखि पारिबो ए अक्षर टी एठारे तळ को आसी जाई एई परि भाबरे तुम अलाइनमेंट ऑप्शन को व्यवहार करि पारिबो कौन तुम्हें कही पारिबो अरेंज ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करा जाए अरेंज ऑप्शन सहाय्य रे तुम्हें तुमर ऑब्जेक्ट गुड़ी को अलग अलग ऑर्डर रे रखी पारिबो जेमिति कि तुम्हें तुमर ऑब्जेक्ट को सेल रो बैकग्राउंड रे रखी पारिबो एवं सेल रो ऊपर मध्य रखी पारिबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं अरेंज ऑप्शन किपरि व्यवहार होई थाए ताहा सिखिबा वर्तमान अरेंज ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें शीट 1 को सिलेक्ट करो तापर एटर थिबा चित्र को सिलेक्ट करो ए चित्रटी को सिलेक्ट करो या पर तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नै गटे थरो क्लिक करो तापर एठारे अरेंज ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर नियो एठारे विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें देखि पारिबो एठारे टू बैकग्राउंड या ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा चित्रटी तुम्हारा सीट रो बैकग्राउंड को आसी जाइछि एवं एहा ऊपर जे तुम्हें किछि टाइप करिया पई चाहिबो एठारे ए सेल गुडी करे तुम्हें टाइप करि पारिबो जे भले वीडियो रे तुम्हें देखि पारुछो एही परि भाबरे तुम्हें अरेंज ऑप्शन को व्यवहार करि पारिबो कोन तुम्हें कहि पारिबो फ्लिप ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा कोन होइथाय फ्लिप ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें ऑब्जेक्ट को रोटेट करि पारिबो एहा दुई प्रकार अटे हॉरिजॉन्टल एवं वर्टिकल आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं फ्लिप ऑप्शन रो व्यवहार किपरि होइथाय देखिबा वर्तमान फ्लिप ऑप्शन रो व्यवहार करबा पई प्रथमे शीट 2 को सिलेक्ट करो एवं ड्राइंग टूल बार गोटे शेप को सिलेक्ट करो एटा गोटे ट्रायंगल को सिलेक्ट करो एवं तुम्हारा शीट रे गोटे एबले भाबर गोटे त्रिभुज तयारी करो जेमले वीडियो रे देखा जाइछि वर्तमान एथिरे फ्लिप ऑप्शन रो व्यवहार करबा पई फॉर्मेट मेनू को जे क्लिक करो तापर फ्लिप ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर नियो एठारे फ्लिप वर्टिकली ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा चित्रटी वर्टिकली फ्लिप होई जाइछि एबे सेई पई पुनर्बार तुम्हारा कर्सर को फॉर्मेट मेनू को ने क्लिक करो तापर फ्लिप ऑब्जेक्ट हॉरिजॉन्टली ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा चित्रटी हॉरिजॉन्टली फ्लिप होई जाइछि एही परि तुम्हें फ्लिप ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो परवर्ती ऑप्शन हेउची ग्रुप जहार व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारा जेकोनोसी चित्र एवं क्लिप आर्ट गुड़ी को गोटे ग्रुप रे तैयारी करि परिबो थरे एही गुड़ी को ग्रुप होइगला परे तुम्हें सही गुड़ी को सब गोटे थर रे सिलेक्ट करि परिबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं ग्रुप ऑप्शन रो व्यवहार किपरि होइथाय देखिबा वर्तमान ग्रुप ऑप्शन रो व्यवहार करबा पई ड्राइंग टूल बार को आसी गोटे शेप सिलेक्ट करो एवं एठा गोटे शेप तयारी करो सेइ भली आ गोटे शेप तयारी करो तुम्हारा ड्राइंग शीट रे वर्तमान तुम्हें देखि परिबो जदि एही दुईटी शेप रु जे कोनसी गोटे को तुम्हें सिलेक्ट करछो ता गोटे गोटे होई सिलेक्ट हेबो एबे शिफ्ट बटन को दबाई रखी एही दुईटी चित्र को सिलेक्ट करो या परे तुम्हारा कर्सर को फॉर्मेट मेनू को नै गटे थरो क्लिक करो तापर ग्रुप ऑप्शन को जाओ एवं एठारे ग्रुप ऑप्शन को क्लिक करो वर्तमान एही चित्र दुईटी ग्रुप होई जिवो अर्थात जदि तुम्हें कोनसी गटे चित्र को सिलेक्ट करछो तबे दुईटी चित्र सिलेक्ट हेबो एवं जदि अन्य कोनसी जागा को तुम्हें नेउछो ए दुईटी एका सहित जिवो एवं जदि तुम एथरे किछि फॉर्मेटिंग करिवो जेमिति कि जदि आउटलाइन रो कलर को चेंज करिवो दुईटी जाकर आउटलाइन कलर समान चेंज हबो एवं जे तुम्हें एथिरे कलर को फिल करिया पई चाहिबो तेबे मध्य तुम्हें देखि परिबो वीडियो रे देखाइ दियो बली एठार गुटे कलर को सिलेक्ट करो तुम्हें देखि परिबो दुईटी जाकर फॉर्मेटिंग समान हेउछि जे भले तुम वीडियो रे देखि पारछो एवं जे तुम याकु अनग्रुप करिया पई चाहिबो प्रथमे याकु सिलेक्ट करो तापर फॉर्मेट मेनू को जे गोटे थरो क्लिक करो
तापरे ग्रुप ऑप्शन को जाओ एवं एठारे अनग्रुप को सिलेक्ट करो। या द्वारा चित्र दुईटी अनग्रुप होई जीवो एवं तुम्हें वर्तमान या को गोटे गोटे करी सिलेक्ट करी परिबो एवं एथिरे फॉर्मेटिंग मध्ये करी परिबो। एई परि भाबरे तुम्हें ग्रुप ऑप्शन रो व्यवहार करी परिबो। तापरे तुम्हें बहुत गुडिये फॉर्मूला विषय रे सिखिबो जेमिति कि सम इफ, सम इफ्स, काउंट इफ, काउंट इफ्स, लार्ज, स्मॉल, मैक्स इफ, मैक्स इफ्स, एवरेज इफ, एवरेज इफ्स, मिनी एफ, मिनी एफ्स एवं मैच फॉर्मूला विषय रे मध्य सिखिबो। प्रथमे तुम आगरे दिया जाइथिबा डाटा को तुमर स्प्रेडशीट डॉक्यूमेंट रे टाइप करो। आसो वर्तमान काउंट इफ फॉर्मूला विषय रे सिखिबा। कोन तुमे कहि परिबो आमे काउंट इफ फॉर्मूला रो व्यवहार काहे की करिथाउ? जेते बेले दिया जाइथिबा डाटा जेउथिरे किछि कंडीशन रहिथाय तहार कोनोसी रो किंबा कॉलम रे ताहाकु काउंट करिबा पई चाहू छ सेतबेले तुमे काउंट इफ फॉर्मूला रो व्यवहार करिबो। एही फॉर्मूला पई सिंटैक्स हेउछि इज इक्वल टू काउंट इफ ब्रैकेट आरंभ टेस्ट रेंज सेमीकोलन कंडीशन ब्रैकेट क्लोज। एही वीडियो को देखो एवं काउंट इफ फॉर्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा सिखो। काउंट इफ फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा प्रथम सीट रे थिबा डाटा गुडी को कॉपी करो एवं ताकु गोटे नुआ सीट रे पेस्ट करो। एथि पई प्रथमे डाटा को संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट करो। तापरे तृतीय सीट परे आ गोटे सीट आनिबा पई एठारे डबल क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स आसीबो एठारे आफ्टर करंट सीट को सिलेक्ट करो। तापरे ओके बटन को प्रेस करो, राइट क्लिक करो, पेस्ट ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। तुम आगरे एठारे डाटा गुड़ी को आसी जीवो सीट फोर रे जो भले तुम्हें वीडियो रे देखी पारुछ। वर्तमान यही डाटा रु तुम्हें काउंट इफ फॉर्मूला को व्यवहार करी गोटे कंडीशन दे वैल्यू बाहर करिबा पई प्रथमे तुम्हें देखी पारिबो एठारे डिपार्टमेंट रे विभिन्न प्रकार डिपार्टमेंट रही छि। जदि तुम्हें एही मध्य रु कोनसी डिपार्टमेंट रे जदि एही डिपार्टमेंट रु केउ डिपार्टमेंट रे केते जन लोक अछन्ति किंबा गोटे डिपार्टमेंट केते थरो व्यवहार होई छि जानिया पई चाहिबो तेबे प्रथम एठारे डिपार्टमेंट टाइटल को सिलेक्ट करो। कॉपी करिवा पई कंट्रोल प्लस सी बटन को प्रेस करो। तापरे एठारे पेस्ट करो कंट्रोल प्लस वी बटन को दबाई। वर्तमान एठारे आमे फॉर्मूला व्यवहार करिबा एवं केते जन इंजीनियर अछंती केते जन डॉक्टर केते जन साइंटिस्ट केते जन मैनेजमेंट एवं केते जन फाइनेंस रे अछंती ताहा बाहर करिबा। एथि पई एठारे प्रथमे काउंट इफ टाइप करो टाइटल रे। तापरे फॉर्मूला पई एठारे समान चिन्ह दियो। तापरे काउंट इफ टाइप करो। तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो एबेठारे रेंज सिलेक्ट करो एठारे डिपार्टमेंट को जाओ एवं संपूर्ण रेंज को सिलेक्ट करो। जो भले वीडियो रे देखा जाइछि या परे एही डाटा को फ्रीज अर्थात स्थिर करिवा पई या द्वारा एथरे कोनोसी परिवर्तन हेबो नाही शिफ्ट एवं F4 को गोटे थर प्रेस करो। या परे सेमी कॉलन दियो। तापरे एठारे डिपार्टमेंट को अर्थात क्राइटेरिया को सिलेक्ट करो। एठारे प्रथमे इंजीनियर को सिलेक्ट करो। तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो।
एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि पार ये तुम डाटा रे चारि जन इंजीनियर अछंती से परि अन्य सेल रे वैल्यू बाहर करने ये तुम कर्सर को रखी डबल क्लिक कर या द्वारा केते जन डॉक्टर केते जन साइंटिस्ट एवं केते जन मैनेजमेंट एवं फाइनेंस रे अछंती सा तुम ये वैल्यू पाई परिबो। एही परि भाबरे तुम्हें काउंट इफ फॉर्मूला को व्यवहार कर पार कौन तुम्हें कही पार काउंट इफ्स फॉर्मूला व्यवहार कहीं करा जाए तुमको दिया जाइथिबा डाटा रे गोटे रो किंबा कॉलम रे दुईटी किंबा दुईटी रु अधिक कंडीशन अनुसार काउंट पाइबा पई चाहिबो सेतेबेले तुम्हें काउंट इफ्स फॉर्मूला व्यवहार करिबो। एही फॉर्मूला पई सिंटैक्स हेउछि इज इक्वल टू काउंट इफ्स ब्रैकेट आरंभ रेंज वन सेमिकलन क्राइटेरिया वन सेमिकलन रेंज टू सेमिकलन क्राइटेरिया टू ब्रैकेट क्लोज। काउंट इफ्स फॉर्मूला रो व्यवहार रे दुईटी क्राइटेरिया रही था एबे आमे यार व्यवहार करिबा एथिपई एबे लोकेशन को कॉपी कर तापर इठारे पेस्ट कर राइट क्लिक करी जो भाई वीडियो देखा जाइछि एबे हम पाखे दुईटी क्राइटेरिया रही गोटे डिपार्टमेंट एवं द्वितीय लोकेशन एवं ये अलग अलग प्रकार लोकेशन को सिलेक्ट कर तापर इठारे पेस्ट कर। वर्तमान इठारे आम फॉर्मूला पई इठारे प्रथम टाइटल दियो काउंट इफ्स तापर फॉर्मूला पई इठारे तुम्हें देखिपर दुईटी रही क्राइटेरिया डिपार्टमेंट एवं लोकेशन एवं आम ये क्राइटेरिया अनुजाई काउंट इफ्स फॉर्मूला व्यवहार कर यार वैल्यू बाहर करवा एथिपाई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर काउंट इफ्स टाइप कर ब्रैकेट को आरंभ कर प्रथमे रेंज वन को सिलेक्ट कर जहाँकि डिपार्टमेंट अटे तेणु ये डिपार्टमेंट को सिलेक्ट कर इटार जो भाई वीडियो देखा संपूर्ण सिलेक्ट कर तापर गोटे सेमी कॉलन दियो तापर रेंज पर क्राइटेरिया को सिलेक्ट कर एठार प्रथम क्राइटेरिया रही इंजीनियर तेणु प्रथमे इंजीनियर को सिलेक्ट कर तापर गोटे कमा दियो तापर सेमिकलन दियो तापर रेंज टू को सिलेक्ट कर जहाँकि लोकेशन अटे एबे लोकेशन डाटा को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो एवं क्राइटेरिया टू को सिलेक्ट कर अर्थात लोकेशन जो क्राइटेरिया रही दिल्ली यह सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर ये वन आसला दिल्ली लोकेशन रे जड़े इंजीनियर अच्छा यार तुम कर्सर को रखी डबल क्लिक कर जहाद्वारा यार अन्य वैल्यू आसब पुणे लोकेशन रे केते जन डॉक्टर अच्छा मुंबई लोकेशन रे केते जन साइंटिस्ट अच्छा बेंगलोर रे केते जन मैनेजमेंट अच्छा से भली गुरगांव रे केते जन फाइनेंस रे अच्छा। एहिपरि भावरे तुम्हें काउंट इफ्स फॉर्मूला व्यवहार करी वैल्यू को बाहर करि परिबो। परवर्ती ऑप्शन सम इफ्स रो अटे जदि तुम्हें तुमर डाटा रे दुईटी किंबा दुईटी रु अधिक कंडीशन व्यवहार करी तहार सम किंबा टोटल बाहर करिबा पई चाहुछ तेबे तुम्हें सम इफ्स फॉर्मूला रो व्यवहार करिबो। एही फॉर्मूला पाई सिंटैक्स हेउची इज इक्वल टू सम इफ्स ब्रैकेट आरंभ सम रेंज सेमिकलन रेंज वन सेमिकलन क्राइटेरिया वन सेमिकलन
रेंज टू सेमिकलन क्राइटेरिया टू ब्रैकेट क्लोज। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं सम इफ्स फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे एवं सम इफ्स फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे बुझिबा। वर्तमान आमे सम इफ्स फॉर्मूला को व्यवहार करिबा। एथिरे दुईटी क्राइटेरिया रही थाए। एथि पई प्रथम एठारे टाइटल हिसाब रे टाइप करो एठारे सम इफ्स जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। यापर एठारे फॉर्मूला आमे बाहर करिबा। एथि पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो सम इफ्स तापर ब्रैकेट को आरंभ करो। एबे एठारे प्रथमे रहिछि सम रेंज। सम रेंज रे याउछि सैलरी जाके आमे सैलरी बाहर करिबा। इंजीनियर डॉक्टर साइंटिस्ट मैनेजमेंट एवं फाइनेंस रो सैलरी बाहर करिबा एवं क्राइटेरिया 1 जाकी ओटे डिपार्टमेंट एवं क्राइटेरिया 2 हेउची लोकेशन एवं रेंज 2 हेउची लोकेशन। वर्तमान एठारे सम रेंज रे एठारे सैलरी कॉलम रे थिबा संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट करो। या परे सेमी कॉलन दियो एवं ता परे रेंज 1 को सिलेक्ट करो जाकि रेंज 1 होचे हमरा डिपार्टमेंट। तें डिपार्टमेंट को सिलेक्ट करो एठार थिबा डाटा गुडी को सब डाटा गुडी को ता परे आउ थरे सेमी कॉलन दियो तापरे रेंज 2 को सिलेक्ट करो जाकि रेंज 2 हेउची। तापरे क्राइटेरिया 1 अर्थात एठारे डिपार्टमेंट रे हम इंजीनियर रो बाहर करियो पई चाहुचू तें एठारे इंजीनियर को सिलेक्ट करो तापरे सेमी कॉलन दियो। एबे रेंज 2 को सिलेक्ट करो। रेंज 2 हेउची लोकेशन तेनु एठारे लोकेशन को सिलेक्ट करो। तापरे क्राइटेरिया 2 क्राइटेरिया 2 हेउची लोकेशन केउ लोकेशन पई बाहर करे पई चाहुचो एठारे दिल्ली को सिलेक्ट करो। तापरे ब्रैकेट क्लोज करो एवं गटे थरा एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो एठारे वैल्यू आसीबो दिल्ली लोकेशन रे जो इंजीनियर अछंती तांकर टोटल सैलरी एठारे आसीबो। एठारे तुम्हें देखि परिबो जेतु दिल्ली लोकेशन रे जणे इंजीनियर अछंती तेनु जेतल तुम्हें एंटर बटन प्रेस करछो सेटा 60,000 आछि कारण जणे इंजीनियर रो सैलरी। सेई पई जे तुम्हें डॉक्टर रो बाहर करय पई चाहिबो पुने लोकेशन रे केते जण डॉक्टर अछंती एवं तांकर पूरा सैलरी केते तुम्हें देखि परिबो 3 जण अछंती एवं तांकर संपूर्ण सैलरी बाहर करय पई एठा तुम्हें आउथरे फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। फार्मूला पई प्रथम एठारे समान चिन्ह दियो तापरे टाइप करो सम इफ्स तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एवं सम रेंज रे एठारे सैलरी कॉलम को सिलेक्ट करो। तापरे सेमी कॉलन दियो रेंज 1 रे तुम्हें इठारे डिपार्टमेंट को सिलेक्ट करो यार संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट करो। तापरे सेमी कॉलन दियो क्राइटेरिया 1 रे डिपार्टमेंट रे इठारे डॉक्टर को सिलेक्ट करो कारण हमें डॉक्टर रो वैल्यू बाहर करिया पई जाउछु। तापरे आउटे सेमी कॉलन दियो तापरे रेंज रेंज 2 रे एठारे तुम्हें लोकेशन कॉलम को सिलेक्ट करो। तापरे आउतरे सेमी कॉलन दियो तापरे
क्राइटेरिया टू रे इठारे पुणे को सिलेक्ट करो कारण पुणे लोकेशन रे केते डॉक्टर अच्छे बाहर करवा एबे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ या परे एठार तुम्हारे कर्सर को रखी डबल क्लिक करो या द्वारा एठारे मैनेजमेंट साइंटिस्ट एवं फाइनेंस एही तीनोटी रो वैल्यू एठारे आसी जीवो तुम्हें देखी परिवो एठारे साइंटिस्ट मुंबई लोकेशन रे 3 जन अछंती मैनेजमेंट बेंगलुरु रे 3 जन अछंती एवं फाइनेंस रे गुड़गांव रे 3 जन अछंती एवं तांकर संपूर्ण सैलरी एठारे तुम्हें देखी परिवो एही परि भाबरे तुम्हें सम इफ्स फार्मूला को व्यवहार करि परिवो। वर्तमान तुम्हें लार्ज एवं स्मॉल फार्मूला विषय रे सिखिबो। लार्ज फार्मूला रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हार सीट रु सबुठारो बड़ संख्या को बाहर करि परिबो। एही फार्मूला पई सिंटैक्स हेउची इज इक्वल टू लार्ज ब्रैकेट आरंभ नंबर लिस्ट सेमिकोलन नंबर ब्रैकेट क्लोज फॉर्मूलार व्यवहार करिबो। स्मॉल फॉर्मूलार व्यवहार करी तुम्हें तुम्हार सीट रो डाटा रु सबुठारु छोट संख्या को बाहर करि परिबो। एही फॉर्मूला पई सिंटैक्स हेउची इज इक्वल टू स्मॉल ब्रैकेट आरंभ नंबर लिस्ट कॉलन नंबर ब्रैकेट क्लोज। आस वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं लार्ज एवं स्मॉल फॉर्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाए ता सिखिबा। वर्तमान लार्ज फॉर्मूला को व्यवहार करी तुम्हारो डाटा गुड़िक मध्यरु सबुठारो बड़ एवं तापर द्वितीय बृहत्तम संख्या एपरी तृतीय नंबर एभले बाहर करिया पई आमे लार्ज फॉर्मूला को व्यवहार करिबा। तुम्हें जानिथिबो मैक्सिमम फॉर्मूला को व्यवहार करी तुम्हें सबुठारो मैक्सिमम वैल्यू को बाहर करिथाओ। तेणु एठार प्रथमे टाइप करो मैक्सिमम कारण आमे सैलरी बाहर करिया पई जाउछु एबे इठारे प्रथमे मैक्सिमम वैल्यू को बाहर करिया पई अर्थात एबे इठारे रैंक टाइप करो कारण आमे रैंक वाइज बाहर करिबा जो भली प्रथम रैंक द्वितीय रैंक तृतीय रैंक एभली आमे बाहर करिबा तेनु इठारे रैंक टाइप करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे इठारे मैक्सिमम सैलरी बाहर करिया पई आमे मैक्सिमम फॉर्मूला को व्यवहार करी सबुठारु बड़ वैल्यू को बाहर करिबा एथिपय समान चिन्ह दियो मैक्स टाइप करो तापर ब्रैकेट को आरंभ करो तापर इठारे नंबर 1 एरो रेंज को सिलेक्ट करो सैलरी कॉलम को तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो इठारे सबुठारु बड़ संख्या आसी गला जाकि सबुठारु मैक्सिमम सैलरी अटे किंतु जदि वर्तमान आमे सेकेंड लार्ज सैलरी बाहर करिया पें जीबा इठारे मैक्सिमम फॉर्मूला नुहे लार्ज फॉर्मूला व्यवहार करा जीबो एथि पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे लार्ज टाइप करो तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो तापरे इठारे सैलरी कॉलम को सिलेक्ट करो एवं शिफ्ट F4 को प्रेस करो याकु फ्रीज करिबा पई अर्थात स्थिर करिबा पई या द्वारा कौन से एथिरे परिवर्तन हेबो नाही फॉर्मूला रे तापरे सेमिकोलन दियो तापरे ठरे रैंक सिलेक्ट करो। आमे ठरे द्वितीय रैंक बाहर करिया पई जाउछु तेनु 2 को सिलेक्ट करो तापरे ब्रैकेट क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ। वर्तमान एठार तुम्हारे कर्सर को रखी एठार डबल क्लिक करो या द्वारा एठारे तृतीय बृहत्तम एवं चतुर्थ बृहत्तम सैलरी इठारे आसी जीवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। एही परि भाबरे तुम्हें लार्ज फॉर्मूला को व्यवहार करिबो। परवर्ती फॉर्मूला एवरेज इफ रो अटे। कौन तुम्हें कहि परिबो एवरेज इफ रो व्यवहार काहे की करा जाए
एवरेज इफ रो व्यवहार द्वारा तुम्हें दिया जाइथिबा डाटा रु गोटिए कंडीशन दे एवरेज बाहर करि परिबो। एही फार्मूला पई सिंटैक्स हेउची इक्वल टू एवरेज ब्रैकेट आरंभ रेंज सेमीकोलन क्राइटेरिया सेमीकोलन एवरेज रेंज ब्रैकेट क्लोज। एही वीडियो को देखो एवं एवरेज इफ फार्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाय बुझो। वर्तमान आमे एवरेज इफ फार्मूला रो व्यवहार करबा एथिरे गोटे क्राइटेरिया रही थाए एथि पई प्रथमे इठारे डिपार्टमेंट को सिलेक्ट करो एवं कॉपी करो राइट क्लिक करी तापर इठारे राइट क्लिक करो एवं इठारे पेस्ट करो। यह हमर क्राइटेरिया अटे। वर्तमान इठारे आमे फार्मूला बाहर करबा जहाँकि एवरेज इफ अटे अर्थात आमे इठारे जो सैलरी रही इंजीनियर डॉक्टर साइंटिस्ट मैनेजमेंट एवं फाइनेंस यही क्राइटेरिया आमे एवरेज सैलरी बाहर करबा इतिपाई इठारे एवरेज इफ टाइप करो तापर इठारे फार्मूला आमे व्यवहार करबा। फार्मूला पई एठारे प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो एवरेज इफ तापर ब्रैकेट आरंभ करो एबे ठारे रेंज को सिलेक्ट करो जहाँ कि हमर डिपार्टमेंट कॉलम अटे यह को सिलेक्ट करो तापर इठारे सेमी कॉलन दियो तापर क्राइटेरिया सिलेक्ट करो। क्राइटेरिया रे आमे इंजीनियर रो वैल्यू बाहर करिया पई जाउछु तेनु इठारे इंजीनियर को सिलेक्ट करो तापर सेमी कॉलन दियो तापर एवरेज रेंज अर्थात सैलरी रो आमे एवरेज बाहर करिया पई जाउछु तेणु सैलरी कॉलम रो डाटा को संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एठार तुम्हें देखि परिबो समस्त इंजीनियर करो एवरेज सैलरी एठार आसी जाइछि। एबे सेल को सिलेक्ट करो एवं डॉक्टर साइंटिस्ट मैनेजमेंट एवं फाइनेंस एमन करो एवरेज सैलरी बाहर करिया पई एठार तुम्हारा सेल को सिलेक्ट करो एवं एठार तुम्हार कर्सर को रखी या को तल को टाण या द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे एवरेज वैल्यू आसी जिवो जो भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ डॉक्टर साइंटिस्ट एवं मैनेजमेंट एवं फाइनेंस एठार एवरेज वैल्यू आसी जिवो एमानकर। एही परि भाबरे तुम्हें एवरेज इफ फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान एवरेज इफ्स फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। तुमको दिया जाइथिबा डाटा रु दुईटी किंबा दुईटी रु अधिक कंडीशन दे एवरेज बाहर करिबा पई तुमे एवरेज इफ्स फॉर्मूला रो व्यवहार करिबो। एही फॉर्मूला पई सिंटैक्स हेउची इक्वल टू एवरेज इफ्स ब्रैकेट आरंभ एवरेज रेंज सेमिकलन रेंज वन सेमिकलन क्राइटेरिया वन सेमिकलन रेंज टू सेमिकलन क्राइटेरिया टू ब्रैकेट क्लोज। यही वीडियो को देखो एवं एवरेज इफ्स फॉर्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाए बुझो। वर्तमान आमे एवरेज इफ्स फॉर्मूला को व्यवहार करिबा पई जिबा एथिरे दुईटी क्राइटेरिया रही थाए गोटे क्राइटेरिया डिपार्टमेंट अटे द्वितीय क्राइटेरिया लोकेशन अटे अर्थात दिल्ली लोकेशन रे थिबा इंजीनियर कर एवरेज सैलरी पुना लोकेशन रे थिबा डॉक्टर मानकर एवरेज सैलरी आमे बाहर करिबा एभळी। एथि पई प्रथम एठारे लोकेशन एठारे आमे जो रखिछु एहा को सिलेक्ट कर तापर कॉपी करो पांचोटी लोकेशन रही अलग अलग लोकेशन तापर यह सिलेक्ट करो तापर एडिट मेनू को जाई इठारे कॉपी ऊपर क्लिक करो एवं इठारे पुनर्बार एडिट मेनू को जाई पेस्ट ऊपर क्लिक करो। एठी दुईटी क्राइटेरिया आसी जिवो डिपार्टमेंट एवं लोकेशन एबे इठारे
टाइप कर एवरेज इफ्स एबे एठारे फॉर्मूला पाई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर एवरेज इफ्स एठारे एस लागिबो ध्यान देबो तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर एबे एठारे प्रथमे रहिछि एवरेज रेंज अर्थात सैलरी कॉलम को सिलेक्ट करो कारण हमें सैलरी रो एवरेज बाहर करिया पई जाउछु तापरे सेमी कॉलम दियो तापरे रेंज 1 सिलेक्ट करो जाकी रेंज 1 डिपार्टमेंट अटे तनु डिपार्टमेंट 1 लो कॉलम को सिलेक्ट करो तापरे सेमी कॉलम दियो तापरे ठारे डिपार्टमेंट अर्थात इंजीनियर रो वैल्यू बाहर करिया पई जाउछु एवरेज वैल्यू तनु इठे इंजीनियर को सिलेक्ट करो तापरे सेमीकोलन दियो तापरे रेंज 2 को सिलेक्ट करो रेंज 2 जाकी लोकेशन अटे तेनु लोकेशन कॉलम को सिलेक्ट करो यहां परे सेमीकोलन आउथरे दियो तापरे क्राइटेरिया 2 अर्थात एवं एठारे क्राइटेरिया 2 को सिलेक्ट करो जाकी लोकेशन अटे एबे एठा दिल्ली को सिलेक्ट करो तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गटे थरो एंटर बटन को दबाओ एठे तुम्हें देखि परिबो दिल्ली लोकेशन थिबा इंजीनियर करो एवरेज सैलरी एठे आसी जैछि से बोली एठार तुम्हार कर्सर को रखी तळ को टाण किबा डबल क्लिक करो या द्वारा पुन्ना लोकेशन रे थिबा डॉक्टर मानकर एवरेज सैलरी मुंबई रे थिबा साइंटिस्ट मानकर एवरेज सैलरी से बोली बेंगलुरु थिबा मैनेजमेंट मानकर एवरेज सैलरी एवं गुरगांव रे थिबा फाइनेंस रे एवरेज सैलरी इठरे आसी जाय छी एई बोले बारे तुमे एवरेज इफ्स फार्मूला को व्यवहार करि परिबो वर्तमान आमे मैच फार्मूला विषय रे सिखिबा कोन तुमे कहि परिबो मैच फार्मूला रो व्यवहार काहे की करा जाय मैच फार्मूला रो व्यवहार करी तुमे तुम्हारा डाटा रो जे कोनसी वैल्यू रो मैच अर्थात पोजीशन पाई परिबो एही फार्मूला पई सिंटैक्स हेउची इक्वल टू मैच ब्रैकेट आरंभ सर्च क्राइटेरिया सेमीकोलन लुकअप एरे सेमीकोलन टाइप ब्रैकेट क्लोज एही फार्मूला किपरि व्यवहार होई थाए ता विषय रे अधिक जानिबा पई एही वीडियो को देखो वर्तमान मैच फार्मूला व्यवहार करी कोनोसी गोटे वैल्यू रो पोजीशन बाहर करिवा पई प्रथम एठारे इंजीनियर को कॉपी करो एवं एठारे पेस्ट करो तापर एठारे पोजीशन टाइप करो एठारे इंजीनियर रो पोजीशन हम बाहर करिया पई जाउछु तनु एठारे हमें मैच फार्मूला व्यवहार करिवु एति पई समान चिन्ह दियो टाइप करो मैच ब्रैकेट आरंभ करो इठारे ऑप्शन रही तुम्हें देखि परबो सर्च क्राइटेरिया इठारे हमें इंजीनियर को सर्च करिया पई जाउछु तेनु इंजीनियर को सिलेक्ट करो तापरे सेमीकोलन दियो तापरे लुकअप एरिया रहिछि इठे डिपार्टमेंट जे रहिछि या को सिलेक्ट करो तापरे सेमीकोलन दियो तापरे टाइप टाइप रे 0 बाहर टाइप रे 0 को टाइप करो कारण हमें एग्जैक्ट पोजीशन बाहर करिया पई जाउछु तापरे ब्रैकेट क्लोज करो एवं एंटर बटन को टाइप एवं तापरे एंटर बटन को प्रेस करो तुम्हें देखि परबे इठारे एक वैल्यू आसिला अर्थात इंजीनियर प्रथम पोजीशन रही छि जदि इठारे तुम्हें डिपार्टमेंट चेंज करू छ अर्थात मैनेजमेंट को कॉपी करू छ एवं इठारे इंजीनियर जगह पेस्ट करू छ इठारे ऑप्शन आसीबे इठारे यस करो तुम्हें देखि परबो इठारे पोजीशन परिवर्तन होई 4 आसी छि अर्थात मैनेजमेंट डाटा रे 4 नंबर पोजीशन रे रही छि से बोले जे साइंटिस्ट को कॉपी करू छ एवं तापर इठारे पेस्ट करू छ तुम्हें देखि परिबो इठारे यस कला परे इठारे पोजीशन चेंज होई जाउ छि तृतीय पोजीशन अछि तुम्हें देखि परिबो साइंटिस्ट तृतीय पोजीशन रे रही छि तुम्हार डाटा रे से बोले जे इठा डिलीट करी तुम्हें किछ टाइप करू छ जे बोले डॉक्टर जे टाइप करू छ तबे तुम्हें देखि परिबो डॉक्टर 2 नंबर पोजीशन रे रही छि इठारे आसु छि तुम्हें तुम्हार डाटा रे मध्ये चेक करि परिबो से परि आ गोटे सीट को जाओ एबे हमें इंडेक्स फार्मूला को व्यवहार करी वैल्यू बाहर करिबा
कारण मैच फॉर्मूला केवल पोजिशन आसी थाए एवं इंडेक्स रे वैल्यू आसी थाए। तेणु एठे तुम्हें देखिपार कि डाटा रही ए कलम किसी नाम जमी ए बी सी डी रही तुम्हें देखिपार जनवरी फेब्रुआरी मार्च पर किसी डाटा रही प्रथम नेम कलम तैयारी कर एटा नेम टाइप कर एवं द्वितीय रही मंथ एवं यठार आम तृतीय वैल्यू बाहर करवा प्रथम नेम यठार ए टाइप कर ए नेम गुड़िक मध्यरो एवं तापरे एठारे मंथ रे प्रथम मास जोड़ा रही जान एठारे टाइप कर एबे इठारे आमे वैल्यू बाहर करवा ए पाई जनवरी मासर वैल्यू बाहर करवा आमे से एठारे प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे इठारे इंडेक्स टाइप कर तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर एठारे रेफरेंस रेफरेन्स रेठारे संपूर्ण डाट तुम वैल्यू थी डाटा को सिलेक्ट कर तापरे सेमिकलन दियो तापरे हमें इठारे मैच फॉर्मूला को व्यवहार करवा एथिपाई इठारे तुम्हें टाइप कर मैच तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर तापरे इठारे सर्च क्राइटेरिया जगह इठारे ए को सिलेक्ट कर कारण ए रो वैल्यू बाहर करने जाऊँ तापरे सेमिकलन दियो लुकअप एरिया इठारे ए कलम थिबा नाम गुड़ी को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो तापर इठारे जीरो टाइप कर कारण एक्जाक्ट बाहर करने जाऊे तापर ब्रैकेट को क्लोज कर तापर पुनर्बार सेमिकलन दियो एवं पुनर्बार इठारे मैच फॉर्मूला पई मैच टाइप कर तापर ब्रैकेट को आरंभ कर तापर इठारे सर्च क्राइटेरिया मासर वैल्यू बाहर करने जाऊँ तेणु इठारे मासरे जान को सिलेक्ट कर सेमिकलन दियो एवं एठारे सब मास गुड़ी को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो तापर जीरो एंटर कर एक्जाक्ट वैल्यू पई तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखिपार इठारे 67 आसी अर्थात प्रथम नाम जान मास 67 रही तुम्हें देखिपार से भाई जदि ये नेम तुम्हें बी सिलेक्ट कर बी टाइप करुछो तबे तुम्हें देखिपार बी रो वैल्यू आसी जाउछो ऑटोमेटिकली से बोल जे डी टाइप करुछो डी रो वैल्यू एटा ऑटोमेटिकली आसी जाउछो तुम्हें देखिपार जदि एटा तुम्हें मासर वैल्यू को तुम्हें चेंज करुछो तुम्हें देखिपार डी कलम रे सॉरी डी नाम रे मार्च मासर जो डाटा रही जो वैल्यू रही आसपर भाव तुम्हें इंडेक्स फॉर्मूला को व्यवहार करी तुम्हें वैल्यू बाहर करी परिबो। आजिरो क्लास एठारे शेष हैला तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को बंद कर एवं तापरे तुम्हारा कंप्यूटर को बंद कर आजिरो क्लास रे तुम्हें व्यू इनसर्ट एवं फॉर्मेट मेनू रो किछि ऑप्शन गुड़िक विषय शिखिल जेमिति कि नेविगेटर नेम्स कमेंट्स कंडीशनल फॉर्मेटिंग अलाइनमेंट एवं अरेंज विषय शिखिल एवं यह व्यतीत तुम्हें किसी फॉर्मूला गुड़िक विषय शिखिल जेमिति कि काउंट इफ सम इफ लार्ज स्मॉल एवरेज इफ्स मैच इत्यादि विषय शिखिल कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।